let's go ahead. Can I? So step one, what I'm going to do today, with this lecture we would be trying to cover up the entire syllabus of your algebra and geometry. We would try to cover up the both algebra and geometry, and my friend, with last 9 years of teaching experience, I'm assured you would make sure your algebra goes easy, both algebra and geometry. Second part, the objective of recording the lecture is, along with physical teaching, I give you repetition revision of the lectures. Maybe physically again revision may not be possible because we are paying less amount of time. So the only solution that is available to you is, please kindly, along with this lecture, at home, whenever you have a time, go through the video, okay? Next part, if you see the algebra, like that you have 6 chapters, but from that 6 chapter, 2 chapters are being omitted. Thank God it is good news for you, because since the portion being reduced, your work being reduced, right? So, thoda sa burden kam ho gaya. The chapter which you don't have is one, financial planning. Yes, it was very logical, practical, but they don't have it. And the second that you have is statistics. So, in statistics, you don't have the content. Other than that, the chapter that you have is 4 chapters you have. 2 are very easy. In fact, so easy, like probability and arithmetic progression. With this, my friend, only these 2 chapters, see, the kind of student we have in the class. See, there are 3 kind of student we have. Some who want 40 on 40. Yes, there are people who want, let's say, 30 marks mil gaye out of 40, I am happy. And some are passing ke upar, matlab 20 above out of 40. So, my friend, I just want to help you. कि अगर तुमने 2 चैप्टर भी अच्छे से कर लिए, विच आर दोस प्रोबेबिलिटी एंड अरिथमेटिक, इन 2 चैप्टर से आपको 20 मार्क्स मिल जाएंगे आउट ऑफ 40, 20 अबव मिल जाएंगे, सिर्फ 2 चैप्टर्स, मतलब डोंट ओवरबर्डन योरसेल्फ विद ओनली 2 चैप्टर्स एंड प्रोबेबिलिटी ईपी इज वेरी इजी. देन इफ यू डू अदर चैप्टर 30, इफ यू डू ऑल द चैप्टर्स एंड लॉजिकली विल गेट 40 ऑन 40 marks ka paper. So step number 1, this is clear about it. Next, moving ahead, just try to understand. The chapter that today I would be teaching is arithmetic progression. So I said, how many marks weight is this chapter carries? It is average 12 to 14 marks. That is what I am expecting. Matlab ye chapter mein aapko 12 se 14 marks mil jayenge. Averaging what I am saying. Let's have a mind map of the chapter. Mind map is, it will help you to remember what is there in the chapter. Ek chapter mein hai kya, wo aapko isko short mein samajh jayega. So step 1, there is 3.1 exercise, there is 3.2 exercise, there is 3.3, and the last you have is 3.4. Apart from this, there is a sum called word problem related to it. That is extra. If from word problem, mostly they will ask you 4 marks ka question. Problem set basically I'm talking about. So my friend, let me divide this 3.1, 3.2, 3.3, and the last you have is 3.4. Ab in charo mein kya hai, ye short mein samajh lo. Arithmetic progression. What is the name of the chapter I write down? It is arithmetic progression. To jo first exercise, the first exercise that I have is devoted to explaining you the concept of arithmetic progression. AP का concept क्या? अब ये कितने marks के लिए आएगा? 1 mark के 1 question, नहीं तो 1 mark के 2 question. So 2 marks से ज़्यादा this exercise is not. देखो जब आप sum solve कर लो, हर एक exercise में 10 sum ले लो, तो 40 से 50 sum होते एक chapter में. और अपने को board में आने वाले कितने chapters हैं? कितने sum हैं? मैक्सिमम 7-8, 6-7 सम, एक चैप्टर से 7 सम, 6 सम, इससे ज्यादा नहीं. तो व्हेन यू आर स्टडीइंग द एक्सरसाइज, व्हाट इज इंपॉर्टेंट इज यू शुड स्टडी फ्रॉम बोर्ड्स पॉइंट ऑफ व्यू, बिकॉज राइट नाउ वी डोंट हैव मच टाइम, सिंस वी जस्ट हैव 3 मंथ फॉर द बोर्ड. आई वॉन्ट टू टेल यू स्टडी फ्रॉम बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू, कि व्हेन आई एम स्टडीइंग फर्स्ट एक्सरसाइज आई शुड बी क्लियर. देखो होशियार कौन है जो सब सॉल्व ना कर ले, होशियार वो है पढ़ के प्रिडिक्ट भी कर पाए, यहाँ से आएगा, यहाँ से आएगा, यहाँ से आएगा. आई मीन टू से अलोंग विथ प्रैक्टिसिंग द सम यू आल्सो शुड बी एबल टू प्रिडिक्ट दिस कि व्हाट काइंड ऑफ क्वेश्चन वुड बी कमिंग, एंड दैट प्रिडिक्शन इज इजीली पॉसिबल. सो फर्स्ट एक्सरसाइज इट्स
one mark ka one question or two question would be asked. And what is that exercise is all about? It is basically exercises talking about what is arithmetic progression. Now my friend, कोई भी मैथ्स के चैप्टर को समझने के लिए आपको सबसे पहली चीज क्या चाहिए? यू शुड अंडरस्टैंड द कंसेप्ट ऑफ इट. व्हाट इज द कंसेप्ट टॉकिंग अबाउट? मतलब एरिथमेटिक का मतलब क्या है? प्रोग्रेशन का मतलब क्या है? प्रोग्रेशन मींस गोइंग अहेड. एरिथमेटिक प्रोग्रेशन सिंपल डेफिनेशन क्या है? वेयर अ डिफरेंट बिटवीन द टू टर्म इज कॉन्स्टेंट. सी द लैंग्वेज आई एम यूजिंग. Where the difference between the two term is constant, I call it arithmetic progression. Sir, Hindi mein, jab do term ke difference ek saman rahenge, matlab they are constant, then I would call it what? Arithmetic progression. That is, second term minus first term, third term minus second term is constant. That is, succeeding term minus preceding term is constant. Ab ye words ko thoda sa samajhne ki koshish karte hain. बच्चों, जो तुमने बचपन से चालू किया पढ़ा, लेट्स सी योर बर्थडे, योर स्टैंडर्ड ऑफ द क्लास, एवरीथिंग वाज अरिथमेटिक प्रोग्रेशन. आपका फर्स्ट बर्थडे आया, फिर सेकेंड बर्थडे आया, फिर थर्ड आया, फिर फोर्थ आया, फिर फिफ्थ आया. हर एक में एक बर्थडे से दूसरे बर्थडे का डिफरेंस क्या है? एक साल का है, राइट? मतलब हर एक में एक साल एक्स्ट्रा ऐड करो तो आपका एज बढ़ जाता है. तो जो डिफरेंस है, सेकेंड 2 माइनस 1 इज 1, 3 माइनस 2 इज 1, 4 minus 3 is 1, 5 minus 4 is 1. If you see something, what you see ki har ek mein difference jo hai, the difference in each term is constant. Aapne jo table padha tha, you know, school life mein when you started studying with the table, koi bhi table le lo, 2 ka table, 3 ka table, 4 ka table, hum log kar kya rehte. If I, let's say, I go 2, 4, 6, 8, 10. हो क्या रहा है? 2 की टेबल में हर एक नेक्स्ट टर्म में क्या एक्स्ट्रा ऐड होता है? 2 एक्स्ट्रा ऐड होता है. मतलब डिफरेंस बिटवीन ईच टर्म इज व्हाट? 2. एंड सिंस द डिफरेंस इज कांस्टेंट, अगर देखो बच्चों, ये आपका टर्म 1, ये आपका टर्म 2, ये आपका टर्म 3, ये आपका टर्म 4. एंड इफ यू सी 4 माइनस 2 व्हिच इज 2, 6 माइनस 4 व्हिच इज 2, 8 माइनस 6 व्हिच इज 2. मतलब दिस टर्म माइनस दिस, दिस टर्म माइनस दिस. The difference that I am getting, the difference that I am getting is constant. Since the difference is constant, I will call it what? I will call it arithmetic progression. I hope it and you understood. So, is related concepts, is related sum udhar hai. Aapko is exercise mein sirf aur sirf kya pucha? AP hai ya nahi hai? Aur A or D don't know. अब ए और डी क्या है, एपी क्या है, इसका बड़ा सिंपल सा कंसेप्ट. आई विल बी गोइंग टू दिस. दिस इज, तो अगर लेट्स से फॉर एग्जांपल आई राइट डाउन समथिंग. अब इसमें तीन टाइप के क्वेश्चन है. एक है वेदर इट इज एन एपी और नॉट, मतलब वो अरिथमेटिक प्रोग्रेशन है या नहीं है. तो बच्चों सी, अगर लेट्स से इट इज 3, 6, 9 एंड 12, अब पूछा जा रहा है क्या ये एपी है. कोई चीज को एपी है या नहीं कैसे समझेगा? बस अगर देखो डिफरेंस सेम आ रहा तो एपी है, और डिफरेंस सेम नहीं आया तो क्या एपी नहीं है. सिंपल. सो यू टेक दिस टर्म, दिस इज टर्म 1, इट इज आल्सो कॉल्ड एज फर्स्ट टर्म, इट इज आल्सो कॉल्ड एज एस 1. सब एक ही है टर्म 1. ये आपका टर्म 2 है, ये आपका टर्म 3 है. अब बच्चों टर्म 2 माइनस टर्म 1 व्हिच इज 6 माइनस 3 व्हिच इज 3, term 3 minus term 2 which is 9 minus 6 is also 3. Since the difference is same, I would call it AP. तो आपको एक मार्क का क्वेश्चन वो पूछ सकते हैं क्या ये AP है या नहीं. कैसे करना है? सेकेंड टर्म माइनस फर्स्ट टर्म, थर्ड टर्म माइनस सेकेंड टर्म, और अगर उन दोनों का डिफरेंस जो आ रहा है आपका, इफ इट कम्स AP देन आई विल कॉल इट AP. इफ द डिफरेंस इज नॉट कॉन्स्टेंट आई विल नॉट कॉल इट AP. और उसमें और कौन सा सम आता है? देयर इज आल्सो सम, फाइंड आउट ए एंड डी. सिंपल, व्हाट इज ए एंड डी? तो बॉस फर्स्ट टर्म को ए बोला जाता है और डिफरेंस को डी बोला जाता है. उसमें एक एक मार्क के ऐसे ही क्वेश्चन बनाए हुए एक्सरसाइज में. अब फॉर एग्जांपल दे गिव यू 5, 10 एंड 15, दे आस्किंग यू फाइंड आउट ए एंड डी इन दिस. नाउ माय फ्रेंड, व्हाट इज ए?
ए इज नथिंग बट योर फर्स्ट टर्म. सो यार ये फर्स्ट टर्म आपका ए है, तो ए इज व्हाट 5, और डिफरेंस कैसे आता, सेकेंड टर्म टर्म टू माइनस टर्म वन विच इज 10 माइनस 5 विच इज 5. सो व्हाट इज डी इज 5. अंडरस्टूड. सो एक मार्क का क्वेश्चन में क्या आएगा, दे माइट आस्क यू whether it is AP or not, and then they might ask you find out A and D. So is through many first exercise ke through, what did I explain you my friend? I explained you what is AP. What is AP? Simple. Jab difference har ek mein same aaye to main usko kya kahunga? AP kahunga. Aur isme ek ek mark ke do questions aane hai to kya aayenge? Pehla AP hai ya nahi hai aur dusra A or D. So you should be very clear कि यार जब भी मैं फर्स्ट एक्सरसाइज अलजेब्रा का करूं एपी का, तो मुझे क्या क्वेश्चन आने वाले, एक एक मार्क के दो क्वेश्चन. डोंट स्पेंड लॉट ऑफ टाइम इन दिस. व्हेन आई एम सॉल्विंग यू शुड बी क्लियर. ओ फर्स्ट एक्सरसाइज इज डिवोटेड टू व्हाट, बस एपी क्या है, ए और डी है. ए मतलब फर्स्ट टर्म, डी मतलब डिफरेंस, एपी क्या है, डिफरेंस ही. इतना सॉल्व किया दो मार्क में. लेट्स मूव टू द आफ्टर फर्स्ट यू हैव द सेकेंड एक्सरसाइज. सेकेंड एक्सरसाइज इज डिवोटेड टू फाइंडिंग द नंबर ऑफ टर्म, दैट इज टी एन. Tn का फॉर्मूला है a प्लस एन माइनस वन इंटू डी. अब यार ये टर्म, ये Tn क्या बोलता है, फाइंड आउट द टर्म, कितना टर्म है, कोई भी टर्म. फॉर एग्जाम्पल बच्चों, अगर मैं आपको एक रुपए दो रुपए दूसरे दिन, तीन रुपए तीसरे दिन, चौथे, तो ऐसे दसवें दिन क्या दूंगा. नाउ फर्स्ट डे पे 1 रुपीज, सेकेंड डे पे 2 रुपीज, थर्ड डे पे 3 रुपीज, ऐसे टेंथ डे पे क्या होगा, कॉमन सेंस इट इज 10 रुपीज. बट नहीं, आपको ऐसे पूछा जाएगा कि टेंथ टर्म क्या है. इन दैट केस यू हैव टू यूज व्हाट, अ फॉर्मूला. हाउ डू आई फाइंड फॉर्मूला, इट्स सिंपल. अब देखो यार, पहले दिन एक रुपए, दूसरे दिन दो, तीन, ऐसे दसवें दिन तो दस रुपए होगा ना. बट उसको सॉल्व करने के लिए एक फॉर्मूला बनाएगा. टी एन मतलब नंबर ऑफ टर्म इज फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म आ गया, प्लस एन मतलब बाकी टर्म जो है उसमें से एक माइनस करना. Why am I minus subtracting one? Because हम लोग ने first term इधर ले लिया ना, एक term ले लिया, इसलिए एक term minus करके difference ले. So the formula is Tn is the number of term. Number of term कैसे मिलेगा? It's simple. It's a plus n minus one into d. I hope you understand. अब यार दसवें term, first term क्या है आपका? One. Difference क्या है? Two minus one, which is one. And tenth term. Tn is asked. So n क्या दिया? Just n is 10. तो Tn का फॉर्मूला लिख लो, a plus n minus 1 into d. अब टर्म 10 कैसे आएगा? फर्स्ट टर्म प्लस 10 माइनस 1 इंटू डिफरेंस, डिफरेंस इन ईच ऑफ द टर्म यू हैव 1. सो इट इज 1 प्लस 9 इंटू 1 विच इज 10. तो सेकेंड एक्सरसाइज के क्वेश्चंस यहां कितने आने वाले, 2 मार्क्स का 1 क्वेश्चन, 2 मार्क्स हो गए बच्चों. दो ये 4, 3 मार्क का एक क्वेश्चन, 3 7, 4 मार्क का एक 11, प्लस 2 मार्क का बढ़ जाएगा कहां में, हो सकता है 2 मार्क के 2 क्वेश्चन दे, हो सकता है 3 मार्क के 2 क्वेश्चन दे. आर यू गेटिंग दिस? सो स्टेप 1, एनी प्रॉब्लम विद दिस? श्योर I done with. So first part is what is AP. Second part is what is given in the exercise. So first exercise, it is number of the sum. Second, अब third exercise में जाता हूँ. First is done, second is done. Let's move to the third exercise. Now what is third exercise is all about? So third exercise is the sum of the term. बच्चों मतलब total पूछा है. अब यार कितना टर्म है, कौन सा टर्म है, वो टीएन में, बट टोटल कितने टर्म है, जो भी टर्म है उसको टोटल कितना. जैसे मैंने आपको एक दिन में एक रुपए दिया, दूसरे दिन में दो, तीसरे दिन में तीन, चौथे दिन में चार, पांचवें दिन में पांच. अब एस फाइव पूछा, तो मैंने इसे एस फाइव, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब इन पांचों टर्म का एडिशन, 1 + 2 + 3 + 4 + 5. मतलब S5 means what? S5 का मतलब क्या होता, वो टर्म का एडिशन. बिकॉज बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं, what is Tn and what is Sn. So Tn is number of the term, Sn is the total of the term. And how do I get total of the term?
It is nothing but addition of all of them. So how do I add all of them? So basically, bacho, 1 + 2 = 3, 3 + 3 = 6, 6 + 4 = 10, 10 + 5 = 15. मतलब S5 is what? 15. चलो और एक टर्म ध्यान दे दो, 6. तो S6 पूछा तो S6 21 आए. अब Sn के लिए फॉर्मूला भी दिया है. There are two formulas given to it. One formula Sn is n by 2 into 2a plus n minus 1 into d. This is the formula that you have. मतलब सर, तो Sn का मतलब समझ में आ रहा है? Sn का मतलब क्या होता है भाई? वो टर्म का एडिशन. जितने भी टर्म है सबको ऐड करके क्या मिलेगा? That is nothing but Sn. Now Sn का फॉर्मूला क्या है बॉस? Sn का फॉर्मूला है n by 2 मतलब n divide by 2, number of term divide by 2 into bracket 2a plus n minus 1 into d. अब यहाँ just S6 पूछा तो S6 क्या होगा बच्चों? Just put the value, right? So 6 divide by 2 into 2a into first term plus 6 minus 1. Difference सब में क्या हो रहा बच्चों? हर एक में different one का है. So 6 divide by 2 is 2, 3, 2 1 the 2 और ये 5 आ जा रहा, 5 into 1. तो बच्चों 3 into 7 which is 21. हमारा answer भी तो यही आया था. तो Sn is what? Sum of the term. And the last exercise is, अभी यार 3 mark के मुझे लगते हैं 1 questions आ जाएंगे. तो 3 mark का 1 question आ गया तो 3 mark हो गए, और 4 mark का 1 question आ गया 4 हो गए. ये एक्सरसाइज वर्ड प्रॉब्लम है. अच्छा बच्चों, वर्ड प्रॉब्लम किस बेस पे होगा? आइदर इट वुड बी बेस्ड ऑन टीएन और इट वुड बी बेस्ड ऑन एसएन. मतलब चैप्टर को बड़ा कंसेप्चुअली प्रेजेंट किया हमने. सबसे पहले क्या कहा भाई, एपी है क्या? व्हाट इज एपी? सिंपल, वेयर द डिफरेंस बिटवीन द टर्म इज कांस्टेंट. आई वुड कॉल इट एपी. अब एपी समझ गया तो एपी रिलेटेड सम सॉल्व करते. पहला क्या है? नंबर ऑफ द टर्म. Now number of the term is tn. How do I get tn? It's a plus n minus 1 into d. And then if you know the tn, that is number of term. इसमें कुछ questions कैसे कैसे आते हैं, we'll be solving it out. And the last you have tn हो गया, तो तीसरा exercise क्या है? Sn. Tn is the number of term, Sn is the sum of the term. And the last what I have is word problem. Now word problem would be based on what? Either tn or Sn. So my friend, let me in short revise what I have taught you. What's the name of the chapter? AP. What do you have? 4 exercises. How many marks weightage? 12 to 13 marks. 1 marks ka how many question could come? 1 or 2. 2 marks ka 1 or 2. 3 marks ka 1 or 2. 4 marks ka 1. So, kehna kya chahta hu? Har ek exercise mein ek sum hai. Sabse zyada weightage word problem ko hai. 4 mark ka question. Dusra weightage zyada bada kisko? Third exercise ko SN related 3 mark ka question. ये जैसे छोटी एक्सरसाइज छोटे मार्क्स, बड़ी एक्सरसाइज बड़े मार्क्स. सो इन शॉर्ट दिस, सी आई विल ट्राइंग टू, हाउ डू आई विल बी अप्रोचिंग द वीडियो और क्रिएटिंग द कंटेंट. सो कंटेंट प्रोसेस वेरी सिंपल. फर्स्ट आई विल ट्राई टू एक्सप्लेन यू व्हाट इज देयर इन द चैप्टर. दैट इज आई विल एक्सप्लेन यू द कंसेप्ट. देन आई विल गो इनटू द चैप्टर एंड गिव यू माइंड मैप ऑफ द चैप्टर. माइंड मैप व्हाई आई एम गिविंग यू? सो एज टू रिमेंबर व्हाट यू हैव. क्या अभी चैप्टर को खोला और एपी, उसमें कितने एक्सरसाइज? 4. अच्छा कितने मार्क्स का वेटेज है? 12 से 14 मार्क्स का वेटेज है. अच्छा कौन सी क्वेश्चन आएंगे? फर्स्ट एक्सरसाइज से 1 या 2 मार्क के क्वेश्चन, सेकंड एक्सरसाइज से 2 मार्क का क्वेश्चन, थर्ड एक्सरसाइज से 3 मार्क के क्वेश्चन, लास्ट 4 के 40. ये लॉजिकली ऐसे जा रहा है, बट नॉर्मली दिस इज हाउ इट इज. एंड देन हाउ मेनी फॉर्मुलस टू बी रिमेंबर? ओनली 2 फॉर्मुलस. 1 इज रिगार्डिंग टीएन एंड द सेकंड इज रिगार्डिंग एसएन. एसएन में 2 फॉर्मुलस. सो टीएन, सो एपी जहां डिफरेंस सेम होता है, Tn number term, a plus n minus n into d, Sn, n by 2, first term, last term, later n by 2 into bracket 2a plus n minus 1 into d. And the last exercise is based on word problem, and which is based on 2 formula. What are those 2 formulas? One is Tn and other is Sn. I hope you understood. This was my first lecture, my friend. Over the period, we'll try to solve this entirely. We'll try to cover maximum thing. Thank you for listening patiently. Please kindly share and subscribe, okay?